क्या आप भी अक्सर भारीपन, सुस्ती और सर्दी खांसी से परेशान रहते हैं? कभी कभी ऐसा लगता है कि शरीर में जान ही नहीं बची और हर दिन जैसे थकावट भरा हो। दोस्तों, हो सकता है इसका कारण हो कफ दोष का असंतुलन। नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं एडनो, जहां हम आपके स्वास्थ्य और जीवन शैली को बेहतर बनाने के लिए आयुर्वेद की गहराइयों से सरल उपाय लेकर आते हैं। आज हम बात करेंगे कफ दोष की, क्या है ये, क्यों असंतुलित होता है और इसे संतुलित करने के कुछ आसान उपाय जो आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। तो चलिए इसे गहराई से समझते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद कहता है कि हमारे शरीर की पूरी संरचना 3 मूलभूत ऊर्जा या दोषों पर आधारित है, वात, पित्त और कफ। इन दोषों का संतुलन हमारा स्वास्थ्य बनाए रखता है और असंतुलन बीमारियों का कारण बनता है। वात दोष गति और हल्कापन देता है। पित्त दोष ऊर्जा और पाचन को नियंत्रित करता है। कफ दोष स्थिरता, ताकत और ठंडक बनाए रखता है। आज हम गहराई से समझेंगे कफ दोष को, क्योंकि यही दोष सर्दियों में ज्यादा बढ़ता है और हमारे शरीर पर असर डालता है। तो बात करते हैं कफ दोष की विशेषताएं और पहचान क्या है। दोस्तों, कफ दोष पृथ्वी और जल तत्वों से बना है। ये शरीर में स्थिरता और चिकनाई बनाए रखता है, लेकिन जब यह असंतुलित हो जाता है तो आपको ऐसा महसूस हो सकता है। शारीरिक लक्षण: भारीपन और सुस्ती, सर्दी, खांसी और बलगम, वजन बढ़ना और पाचन खराब होना। मानसिक लक्षण: आलस्य और मोटिवेशन की कमी। अगर आप ठंडे मौसम में ज्यादा परेशान रहते हैं और दिन भर थकावट महसूस करते हैं तो आपका प्रमुख दोष कफ हो सकता है। तो दोस्तों, क्या आप इन लक्षणों को महसूस कर रहे हैं? अगर हाँ, तो घबराने की जरूरत नहीं है। अब हम जानेंगे इसे संतुलित करने के सबसे सरल और असरदार तरीके। दोस्तों, अब जान लेते हैं कफ दोष बैलेंस करने के 3 आसान कदम क्या है। स्टेप 1, सही आहार का चुनाव करें। दोस्तों, पहला कदम है सही आहार। क्या खाएं? हल्का, गर्म और मसालेदार खाना जैसे अदरक, काली मिर्च, हल्दी और हरी सब्जियां। क्या न खाएं? भारी और ठंडा भोजन जैसे आइसक्रीम, तला भुना खाना और मिठाई। सुबह 1 कप गुनगुने पानी में शहद मिलाकर पीना शुरू करें। यह न केवल कफ दोष को संतुलित करेगा, बल्कि आपकी ऊर्जा भी बढ़ाएगा। स्टेप 2, नियमित व्यायाम करें। कफ दोष बढ़ने पर सुस्ती महसूस होना आम है। इसे मात देने के लिए हर दिन 30 मिनट व्यायाम करें। तेज चलना, दौड़ना और हल्के योगासन, खासतौर पर भस्त्रिका और कपालभाति प्राणायाम। याद रखें दोस्तों, कफ दोष को बैलेंस करना है तो आलस से लड़ना बेहद जरूरी है। स्टेप 3, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का उपयोग करें। कफ दोष को संतुलित करने में आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां बहुत मदद करती हैं। सुबह त्रिकेतु चूर्ण गुनगुने पानी के साथ लें। दिन में तुलसी अदरक की चाय पिएं। रात को सोने से पहले त्रिफला चूर्ण लें। ये उपाय न केवल आपके शरीर को हल्का बनाएंगे, बल्कि आपकी प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत करेंगे। लाइफस्टाइल में बदलाव: हाँ दोस्तों, लाइफस्टाइल में बदलाव जरूरी है अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए। दोस्तों, सिर्फ आहार और व्यायाम ही नहीं, आपकी जीवन शैली भी कफ दोष को संतुलित करने में अहम भूमिका निभाती है। सुबह 6 बजे से पहले उठें। दिन भर गर्म पानी पिएं और ठंडी चीजों से बचें। हफ्ते में 1 बार तिल के तेल से मालिश करें और भाप लें। इन छोटे बदलावों से आप अपने जीवन में बड़ा फर्क महसूस करेंगे। तो दोस्तों, ये थे कफ दोष को बैलेंस करने के सरल और असरदार उपाय। आपका स्वास्थ्य आपके अपने हाथों में है। अगर आपको यह वीडियो उपयोगी लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें और हमारे चैनल एडनो को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें और आयुर्वेद के इन उपायों को अपनाकर अपने जीवन में नया सुकून लाएं। धन्यवाद।